Hello, my dear students. How are you all? I hope so. You all are good. I am your teacher, Miss Damanjot Kaur, and I will be teaching English first of class first. Lesson 12 Lovely Bird. Lesson 12 Lovely Bird. This lovely bird is a short poem for you all. ये क्या है? एक पोयम है, शॉर्ट पोयम। बच्चों, आप सभी को ये पोयम अच्छे से सुनना है और इसे याद भी करना है। ओके, सो हियर इज़ अ पोयम, देन आई विल एक्सप्लेन यू इट्स मीनिंग ऑल्सो। So listen the poem carefully and learn well. Lovely bird, little bird, where are you going? I am going to the green field to gather some grain to give my hungry chicks. Lovely bird, little bird, what do you see when you fly? I see the clouds up and the green hills there and the blue water down. Lovely bird, little bird, I wish I could fly. I like your silky wings. I wish they were mine. ये थी आपकी पोयम 14 लाइन्स की। ओके, अब मैं इस पोयम को समझाऊंगी। बच्चों, इस कविता में एक छोटा सा लड़का है जो चिड़िया से अपने मन की बात कहता है। वह सोचता है कि काश मैं भी एक चिड़िया जैसा होता, जैसा वह करती है या महसूस करती है वह मैं भी कर सकता। In first 5 lines of the poem, the little boy is asking the bird that where are you going? चिड़िया, तुम कहाँ जा रही हो? चिड़िया कहती है कि वो हरे मैदान की ओर जा रही है, जहाँ पर वो अनाज को इकट्ठा करके अपने छोटे छोटे बच्चों को खिला सके। वर्ड पावर गैदर, ब्रिंग टुगेदर। गैदर का मतलब इकट्ठा करना। नाउ द नेक्स्ट 5 लाइन्स ऑफ द पोयम। हियर द लिटिल बॉय इज आस्किंग द बर्ड दैट व्हाट डू यू सी व्हेन यू फ्लाई अप इन द स्काई। वह छोटा लड़का चिड़िया से यह जानना चाहता है कि जब तुम आसमान में उड़ती हो तो क्या देखती हो। चिड़िया कहती है कि मैं आसमान में बादलों को देखती हूँ, हरे हरे पहाड़ों को देखती हूँ और नीचे नीला पानी देखती हूँ। Now, in the last 4 lines, you will understand that what the little boy feels. यहाँ छोटा लड़का यह महसूस करता है कि काश वह भी उड़ सकता, काश उसके पास भी चिड़िया के जैसे पंख होते और काश वो पंख भी उसके होते।